बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हाफिज़ मोबाइल सेंटर देसी जुगाड़। दोस्तों ये मेरे पास मोबाइल है टेक्नो KE5 स्पार्क 6 प्रो। ये देखें दोस्तों, ये ऑन ऑफ हो रहा है। इसको हमने ऑन भी नहीं किया फिर भी ऑन ऑफ हो रहा है। जैसे इसकी बैटरी लगाते हैं ये ऑटोमेटिक ऑन ऑफ हो जाता है। ये देखें, ये इसको मैंने बैटरी लगाई है दोबारा से, ये खुद ब खुद ऑन ऑफ होने लग जाता है। ठीक है दोस्तों, इसको स्टेप बाय स्टेप चेक करते हैं। सबसे पहले ये हमारा जो सर्किट है, बोर्ड है, इसको हम ऊपर की तरफ उठा के देखेंगे। देखें, ये अब ऑन हो गया है। ये देखें दोस्तों, जैसे ही मैंने इसको ऊपर की तरफ उठाया ये ऑन हो गया है। अगर ये इसको उठाने से भी ऑन ना होता, ऑन ऑफ होता रहता, तो फिर इसका मतलब ये था कि हमारे सर्किट में मसला है, बोर्ड में मसला है। ठीक है जी दोस्तों, लेकिन अब ये मैंने इसको ऊपर उठा लिया है, इसका मतलब है ये हमारी ये स्ट्रिप है, इस स्ट्रिप के अंदर का मसला है। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले इसको बैटरी को डिस्कनेक्ट करेंगे। उसके बाद इसके जो पॉइंट है पावर बटन के, उसको हम चेक करेंगे। इसकी कंटिन्यूटी रीडिंग चेक करेंगे। ये देखें दोस्तों, ब्लैक प्रो को रखेंगे ग्राउंड पर। ये देखें दोस्तों, ये मैं रख रहा हूँ इसको सेंटर में। ये देखें, ये रीडिंग फुल शो कर रहा है। ये हमारा पॉजिटिव पॉइंट है पावर बटन का, इसको फुल शो नहीं करना चाहिए रीडिंग, इसको हाफ शो करनी चाहिए। ये हमारा साइड वाला पॉइंट है, ये देखें ये भी फुल शो कर रहा है। ठीक है जी, इसका मतलब है ये हमारा ये पावर बटन जो है ये ख़राब है। बजाय इसके हम कि इसकी पूरी स्ट्रिप को चेंज करें, या हम इसकी पूरी स्ट्रिप भी चेंज कर सकते हैं, नहीं तो फिर हम इसको रिपेयर करेंगे देसी जुगाड़ के तरीके से। बाद बात ऐसा होता है कि स्ट्रिप मार्केट से नहीं मिलती। ये देखें दोस्तों, ये मेरे पास एक छोटा सा पावर बटन है, पावर बटन की स्ट्रिप है, इसको हम जंपरिंग के ज़रिए यहाँ पर हम लगा देंगे। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले जब हम इसको बटन को चेक करेंगे तो इसका बोर्ड के साथ इस स्ट्रिप का कनेक्ट होना लाजमी है, ऐसे ये बटन चेक नहीं होगा। ठीक है जी, हमने इसको चेक किया, ये दोनों पॉइंट ग्राउंड शो कर रहे थे। ठीक है दोस्तों, अब इसको हम एक साइड पे कर लेते हैं। अब दोबारा इसको चेक करते हैं कि हमारे इस बटन में मसला है या इस बोर्ड में मसला है। बाद बात ऐसा होता है कि बोर्ड में मसला होता है, जो बोर्ड के जो पावर बटन के पॉइंट हैं वो ख़राब होते हैं। ये मैंने रखा है एक सेंटर में, एक रखा है साइड पे। ये देखें दोस्तों, ये बोर्ड के साथ कनेक्ट भी नहीं है, फिर भी ये फुल शो कर रहा है। इसका मतलब है ये हमारी स्टेप जो है ये ख़राब है। इसको हम डिस्कनेक्ट कर लेंगे पावर बटन को। ये हमारे पास ये पावर बटन है, इसको यहाँ से हम काट लेंगे। ठीक है दोस्तों, ये देखें, इसका हमने कनेक्शन इसके साथ तोड़ दिया है। अब इसको पावर बटन के ज़रिए अब इसको जंपरिंग लगाएंगे। अब यहाँ से चेक करेंगे इसके जो पावर बटन के पॉइंट हैं ये कौन से हैं। इसके 2 पॉइंट पावर बटन के हैं, इन दोनों में से चेक करेंगे कि कौन सा पावर बटन का पॉइंट है। ये देखें, ये देखें सेट हमारा ऑन नहीं हुआ। ठीक है जी, अब इन 2 को चेक करेंगे। ये देखें दोस्तों, सेट ऑन हो गया है। इसका मतलब है हमारे ये 2 पावर बटन के पॉइंट हैं, एक ये पॉइंट है, एक ये पॉइंट है, ये 2 पॉइंट है। यहाँ पर हम जंपरिंग करेंगे, हम यहाँ पर भी जंपरिंग कर सकते हैं, हम नीचे जो स्ट्रिप है इस पर भी जंपरिंग कर सकते हैं। आपकी मर्ज़ी है जहाँ पर जंपरिंग करें। ठीक है दोस्तों, इसको मैं डिस्कनेक्ट कर रहा हूँ बैटरी को। अब इनमें से पॉजिटिव कौन सा है और नेगेटिव कौन सा है ये भी हमें पता होना चाहिए। ये देखें दोस्तों, ये इसको मैं रख रहा हूँ यहाँ पर। ये देखें, ये पॉजिटिव पॉइंट है हमारा, ये पॉइंट यहाँ पर लगता है, ये नीचे लगता है, ये पॉजिटिव पॉइंट है। ये देखें, ये ग्राउंड, इसकी रीडिंग फुल शो कर रहा है, ग्राउंड शो कर रहा है। ये हमारा मनफी का पॉइंट है, नेगेटिव पॉइंट है। ठीक है दोस्तों, हम जब यहाँ पर हम 2 जंपर लगा के उसके बाद हम इसको चेक करेंगे। ये मेरे पास छोटा सा पावर बटन है।
ये स्ट्रिप के पॉइंट हैं, इसको भी हम सोल्ड कर। ये देखें दोस्तों, मैंने इसका ये पावर बटन जो इसका काट दिया है। अब इसको दोबारा चेक करते हैं नीचे रख के। ये देखें, ये अब ऑन नहीं हो रहा है, इसका मतलब है हमारे पावर बटन में मसला था। ठीक है दोस्तों, अब इसको हम जंपरें करेंगे। ये हमारे पास पावर बटन स्ट्रिप है, ये देखें जी। ये देखें, स्ट्रिप की जमा नफ़ी कोई नहीं होती, जिस तरह चाहे हम इसके लगा सकते हैं जंपर। बोर्ड की जमा नफ़ी होती है। ठीक है दोस्तों, अब इसको चेक करते हैं। ये देखें दोस्तों, सेट ऑन नहीं हुआ। दोबारा इसको ऑन करते हैं, ऑन करके चेक करते हैं। ये देखें, ठीक है दोस्तों, ये देखें सेट हमारा ऑन हो गया। इसका मतलब हमारा पावर बटन ओके हो गया है, ठीक हो गया। अब इसको यहाँ पर फिटिंग करनी है। यहाँ पर थोड़ी सी गम लगा के इसको फिट कर देंगे। ये इसके पॉइंट है, यहाँ पर हम थोड़ी सी सिलेक्शन टेप लगा देंगे। ये हमारा सेट पूरा ऑन हो जाए, इसको फिर दोबारा चेक करते हैं ऑन ऑफ करके। ठीक है दोस्तों, ये देखें बिल्कुल ओके है। आप इसी तरीके से किसी भी मोबाइल का, चाहे वो एंड्रॉयड हो चाहे वो कीपैड हो, इसका आप इसी तरीके से आप इसको पावर बटन लगा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक और शेयर भी करें। शुक्रिया।